नमस्कार फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल आज का टॉपिक देखने वाले सामान्य रूप व विभक्ति प्रत्यय सामान्य रूप किसको बोला जाता है विभक्ति प्रत्यय किसको बोला जाता है वही देखेंगे तो चलो शुरू करेंगे विभक्ति प्रत्यय काय नामाचा कि सर्वनामा रूपात हा जो बदल कि विकार होतो त्याला विभक्ति प्रत्यय म्हणतात उदाहरण शिक्षकांनी गोविंदाला वर्गात बोलावले तो इसमें शिक्षकानी नी, नी ये विभक्ति प्रत्यय लगा है गोविंदा गोविंदाला मूल शब्द वर्ग वर्गात तो ये विभक्ति प्रत्यय तो इसके पहले आप उन देखेंगे विभक्ति प्रत्यय का चार्ट विभक्ति प्रत्यय सात प्रकार के होते प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी संबोधन तो इसमें प्रत्यय एक वचन और अनेक वचन तो प्रथमा का एक क्वचन अनेक वचन में कोई विभक्ति प्रत्यय नहीं है द्वितीय का सलाते एक क्वचन सलाना नाते अनेक वचन तृतीय ने ए सी ए क्वचन सी ई ही अनेक वचन चतुर्थी सलाते सलाना नाते पंचमी ऊन हुन ऊन हून, हून। चा चे चे चाची सप्तमी त इ आ त संबोधन एक वचन में कोई विभक्ति प्रत्यय नहीं अनेक वचन में नो तो नो मतलब किसी को भी जोर से आवाज़ देना तो ये विभक्ति प्रत्यय का एक चार्ट यहाँ पे हो गया अभी उसका एग्जाम्पल देखेंगे एक चंद्रकांत दुकानात जातो दूसरा एग्जाम्पल है सुरेश मांजरेला घाबोर तो इसमें अगर चंद्रकांत विभक्ति प्रत्यय अगर नहीं लिखा चंद्रकांत दुकाना जातो दूसरा एग्जाम्पल सुरेश मांझरीला है तो विभक्ति प्रत्यय अगर हटा दिया सुरेश मांजरी घाबर तो ये इनकम्प्लीट सेंटेंस ऐसा लगता है इसीलिए कोई भी सेंटेंस को मीनिंगफुल करने के लिए उसका अर्थ पूरा करने के लिए सेंटेंस को विभक्ति प्रत्यय लगाया जाता है जैसा कि चंद्रकांत दुकानात दुकानात विभक्ति प्रत्यय है दुकानात जातो दोन सुरेश मांझरीला घाबरतो तो ये एग्जाम्पल में ये दुकाना त ये त विभक्ति प्रत्यय है और जो त हटाने के बाद में जो भी वर्ड बचेगा उसको सामान्य रूप उसका बोला जाता है उसी तरह सुरेश मांजरेला घाबोर तो इसको ला विभक्ति प्रत्यय लगा दिया और ये अगर ला हटा दिया तो जो वर्ड बचेगा मांजरी तो ये मांजरी उसका सामान्य रूप हो गया है का ही उदाहरण बोगोया उदाहरण कुछ एग्जाम्पल अनुक्रमांक शब्द मूल शब्द प्रत्यय सामान्य रूप ऐसा एक चार्ट बनाने का और उसके बाद में उसमें कुछ एग्जाम्पल लिखेंगे नंबर एक वजनाचा मूल शब्द आएगा वजन उसको प्रत्यय लगाए चा और चा विभक्ति प्रत्यय हटाने के बाद में जो बचेगा वर्ड वजना ये हो गया उसका सामान्य रूप दूसरा काटा तून मूल शब्द काटा विभक्ति प्रत्यय लगाए ऊन और सामान्य रूप होगा काटा तीन रात्रि ला मूल शब्द रात्रि विभक्ति प्रत्यय लगाए ला ला वक्ति प्रत्यय अगर हटा दिया तो बचेगा रात्रि ये हो गया उसका सामान्य रूप चौथा पॉइंट महीने आने महीना मूल शब्द ने विभक्ति प्रत्यय सामान्य रूप महीनया पाँच सका मूल शब्द सका विभक्ति प्रत्यय ई सामान्य रूप हो गया सका तो दोस्तों इसी तरह सामान्य रूप का व्याख्या डेफिनेशन और विभक्ति प्रत्यय का डेफिनेशन यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ में आपने देखा है ये वीडियो आपको अगर पसंद आ गया तो लाइक जरूर करना है थैंक यू